राम राम सर। सर ये गाड़ी हमारे पास है आर्टिका, जो आ जाएगी। एक्चुअली क्या है, ये क्रैंक करने पे स्टार्ट नहीं हो रही गाड़ी। ये देखिए, अब आप सोचेंगे कि पंजा दबाना पड़ेगा, क्लच दबाना पड़ेगा। क्लच, एक क्लच भी दबा दिया हमने। ये देखिए, अब ये देखिए, ये स्टार्ट नहीं। लाइट निकालो, ये दिखाओ। सब कुछ लाइटें वाइटें सारी आ रही हैं, मगर स्टार्ट नहीं हो रही गाड़ी। देख रहे हैं सर। अब तो दो तरीके बताएंगे आपको। अगर ये प्रॉब्लम आपकी गाड़ी के अंदर आ जाए तो इसका एग्निशन ऑन छोड़ देना है। एग्निशन ऑन छोड़ देना है, डैशबोर्ड में पूरी लाइट होनी चाहिए, और न्यूट्रल कर देना गाड़ी को, और हैंड ब्रेक उठा देना। ठीक है जी। अब दिखाते हैं आगे से कैसे स्टार्ट होगी। चलिए आगे चलते हैं, नज़दीक ले आओगे। सर ऐसा है, हर गाड़ी में फ्यूज बॉक्स होता है, हर गाड़ी में। ये देखिए, किसी में यहाँ लगा होता है, किसी में यहाँ पे, किसी में यहाँ पर, कोई अंदर होता है। ठीक है जी। अब हमें फ्यूज बॉक्स देना, गाड़ी का फ्यूज बॉक्स देखिए, ये वाला। नज़दीक ले आओ भाई। हमें ये कवर निकालना है इस तरह करके, और ये इसके अंदर बना है सर डायग्राम पूरा। ये देखिए, पूरा डायग्राम बना हुआ है। ठीक है जी। हमें ये इसके अंदर लोकेशन दिखनी है। ये एसटी की रिले देख रहे हैं सर, ये नज़दीक एसटी लिखा है, यानी स्टार्टर। ये सेल्फ की रिले होती है सर, इसे सेल्फ काम करता है। और इसकी लोकेशन ये है कि ये रिले ये है। ठीक है सर, ये वाली। तो इसको हम रिले को निकालेंगे यहाँ से। ये निकल गई। अब सर क्या है कि ये 4 पिन है इसके अंदर, 1 2 3 4। हम इन 2 पिन का यूज़ करेंगे, इन दोनों का। ठीक है जी। कहाँ करेंगे सर? हम रिले रख देंगे ऐसे करके, जहाँ ये पिन लगती है ना, यहाँ नज़दीक लाओ भैया, नज़दीक लाओ, बड़ा करो ज़रा। ये जो सर है, ये 2 पिन है, दिखाई दे रहा है? ये 2 पिन जो हैं, ये वाली हम इनका यूज़ करेंगे, इन पिनों का। ये देखिए, हमने क्या करना है सर, हमने क्या करना है, एक तार का टुकड़ा लेना है। देखिए, इसको यूँ बैंड करेंगे। बैंड करने के बाद इसको इस तरह इन पिनों में टच कर देंगे, जहाँ ये पिन फिट होती है। ये देखिए, नज़दीक लाओ भाई। ये देखिए सर, वो देखिए गाड़ी स्टार्ट हो गई सर। गाड़ी हमारी स्टार्ट हो गई है। अब इस गाड़ी को दोबारा बंद करते हैं हम, किसी और तरीके से स्टार्ट करके दिखाएंगे। रोक दो वीडियो भी। सर देखिए, गाड़ी बंद हो गई, दोबारा हमने गाड़ी बंद कर दी है। दूसरा तरीका स्टार्ट करना क्या है, इसी तरीके से दूसरी स्टार्ट हो जाएगी। देखिए, अब हम करेंगे, नज़दीक लाइए। अब हम करेंगे इस पिन का इस्तेमाल, खाली इस पिन का इस्तेमाल करेंगे, एक पिन का। ठीक है जी। इधर आइए नज़दीक, जहाँ ये यहाँ का इस्तेमाल करेंगे, खाली इस पिन का, लास्ट वाली पिन का। ये देख रहे हैं सर, इसका। तो इसका इस्तेमाल कैसे करेंगे सर? एक तार का टुकड़ा लेंगे, एक तार का टुकड़ा लेंगे इस तरह करके, एक लगाएंगे पॉजिटिव में इस तरह करके। ये लगा दिया हमने पॉजिटिव के अंदर सर। ये लग गया सर पॉजिटिव में। अब इसको लगाएंगे सर लास्ट वाली पिन के अंदर। वो देखिए, गाड़ी स्टार्ट हो गई सर। मैंने आपको दो तरीके बताए हैं गाड़ी स्टार्ट करने के। ठीक है सर। अब बताऊंगा पंखा डायरेक्ट कैसे करना है। अगर पंखा भी बंद हो जाए आपका, पंखा भी डायरेक्ट कैसे करना है वो भी बता दूंगा इस वीडियो में। ठीक है सर, रोक दो, नज़दीक आ जाओ। अब सर जैसे कि ये डायग्राम बना हुआ है इसका, ये देख रहे हैं आप, इसमें RDTR लिखा है। ये है रेडिएटर फैन की रिले लगती है इसके अंदर। इसकी लोकेशन क्या है, बिल्कुल लोकेशन देखिए सर, ऐसे ST के साथ में ही इसकी लोकेशन है, स्टार्टर के साथ में इसकी लोकेशन है, ये वाली सर। अब इस रिले को हम यहाँ से निकाल लेंगे, ये निकाल लेंगे सर। अब क्या करेंगे, वही तरीका है जो तरीका हमने पहले स्टार्टर में किया था। अब इन दोनों पिनों को, जहाँ ये 2 पिन फिट होती हैं, यहाँ पर इसको हम इस तार से मिला देंगे। ये देखिए सर, देखिए सर, अभी पंखा बंद है इसका। ये देखिए, अभी इसका पंखा बंद है। पंखा दिखाओ, पंखा सर इसका बंद है। ठीक है। अब दिखाओ यहाँ पर, ये हमने लगाया सर यहाँ पर। वो देखिए, चल गया सर पंखा, चालू हो गया पंखा सर। इस तरीके से ही
आप पंखा भी डेड कर सकते हैं, गाड़ी स्टार्ट भी कर सकते हैं। एक वीडियो में मैंने 3 काम आपको बताए हैं अभी। ऐसी ही वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब करें सर, आगे वीडियो शेयर भी करें। थैंक यू सर, राम राम।